Hello everyone, welcome to Modi Academy channel, and today I will be teaching you poem. So the poem's name is Rain on the Roof, which is written by Coach Skinny. So this is a really beautiful poem about rain when it falls and how the different sounds it makes, और जो पोएट है उन्हें कैसा महसूस होता है when it's raining, जब उनके रूफ पे आवाज़ आ रही है रेन की वजह से, उसके बारे में ये पोएम है. आई होप यू विल एन्जॉय इट. सो लेट्स रिसाइट द पोएम. When the humid shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in the rainy tears. तो यहाँ पे जो है पोएट ये बता रहे हैं कि जो रेन ड्रॉप्स है उनके रूफ़ पर गिर रहे हैं. होवर का मतलब है रूफ़ है, और स्टारी स्फीयर्स का मतलब है जो स्टार से पूरा भरा हुआ स्काई है, उसके बारे में बात कर रहे हैं. और जो आसपास है बहुत ही डार्कनेस हो गई है, बट वहाँ पे रेन गिर रही है उनके रूफ़ पे. उसकी रूफ़ पे गिरने की वजह से एक साउंड आ रहा है, धीरे धीरे साउंड आ रहा है रेन का, उसके बारे में बोल रहे हैं. और वो बहुत ही जेंटल साउंड है, जस्ट लाइक टीयर्स, ये बता रहे हैं. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. तो उसके बाद वो बोल रहे हैं कि बहुत ही ब्लिसफुल है, बहुत ही खुशी वाला माहौल है, बहुत पीसफुल भी है. जैसे रेन गिर रही है वो एक बहुत खूबसूरत सी धुन बना रही है, एक साउंड क्रिएट कर रही है, और वो अपने बेड पे है, नाइट टाइम है, वो बहुत ही ब्लिसफुल एक्सपीरियंस है, हैप्पीनेस वाला एक्सपीरियंस है. सॉफ्ट पिलो केसेस पे सोना और रेन ड्रॉप्स बार बार महसूस करना अपने सर पे, वो पैटर्न एक बना रहा है. जैसे हमें पता है कि जैसे रूफ़ पे रेन गिर रही होती है तब एक आवाज़ बन जाती है, एक धुन बन जाती है, एक पैटर्न बनती है, उसके बारे में वो बात कर रहे हैं. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and 1,000 dreamy fancies into busy being stars. तो वहाँ बोल रहा है एवरी टिंकल का मतलब ड्रॉप्स है, यहाँ पे उस रेफरेंस में बोला है. शिंगल्स का मतलब रूफ़ है. वो बोल रहे हैं कि हर एक बूंद जो रूफ़ पे गिर रही है वो मेरे हार्ट का एको है, उनकी हार्ट बीट जो होती है उसका एको है. उसी तरह की बीट जो बूंदें हैं उस तरीके से गिर रही है, और उन्हें कई सारी यादें जो है वो याद आ रही है. वो एक बहुत ही ड्रीम लैंड में पहुंच जाता है, ड्रीमी जो माहौल है वो बन जाता है. और वो बताता है कि जो बाहर स्काई है उनके विंडो से जो दिख रहा है वो पूरा स्टारी है, वो पूरा बिज़ी है स्टार्स के साथ. वहाँ पे छोटी छोटी लाइट्स दिख रही है उन्हें, इस बारे में बता रहे हैं. एंड 1,000 रिकलेक्शन wave their air threads into roof as I listen to the patter of the rain upon the roof. तो वो बोल रहा है कि उन्हें बहुत सारी चीज़ें याद आ रही है, और जो ठंडी हवाएं जो धीरे धीरे चल रही है उसकी भी आवाज़ें आ रही है. जब भी एक रेनी सीज़न होता है, जब बारिश हो रही है, तब हमें कभी कभी विंड की भी आवाज़ आ रही है कि वो धीरे से खिड़कियों से गुज़र रही है. इस तरीके की जो उन्हें पैटर्न सुनाई दे रही है, बारिश की बूंदें गिर रही है और विंड की आवाज़ आ रही है, इस तरीके की पैटर्न उन्हें सुनाई दे रही है. कई सारी यादें आ रही है, स्टारी नाइट है, इस बारे में बात कर रहा है. Now in memory comes my mother as she used in years agone. तो अब वो बात कर रहे हैं कि उन्हें कई सारी मेमोरीज़ जो याद आ रही है, अब उन्हें अपनी मॉम की मेमोरी याद आई है. अगॉन का मतलब है अलॉन्ग अगो, बहुत पहले की बात कर रहे हैं कि उन्हें कैसे उनकी मॉम की मेमोरीज़ याद आ रही है, कितनी पुरानी मेमोरीज़ याद आ रही है. To regard the darling dreamer ere she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me as I list to this refrain. तो यहाँ जो है वो अपनी मॉम की बात कर रहा है कि किस तरीके से वो उन्हें बुलाती थी, किस तरह से उन्हें मोटिवेट करती थी, इस बारे में बात कर रहा है. कि जब डॉन हो जाता था सुबह सुबह में, तो कैसी फीलिंग थी ये बता रहे. वो उन्हें डार्लिंग ड्रीमर बोलती थी, इस तरह से वो बात कर रहे हैं कि
उनके जो ड्रीम्स है वो कैसे उन्हें बताया करती थी उनकी मॉम, इस बारे में उन्हें याद आ रहा है. विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर्न ऑफ रेन. तो जैसे उन्होंने अपनी मॉम की बात की, उसी तरह वो आगे कंटिन्यू करते हैं कि जो रेन ड्रॉप्स है वो अभी भी उनके जो रूफ़ पे है वो धीरे धीरे गिर रहा है, वो पैटर्न बना रहे हैं और उन्हें बहुत सारी मेमोरीज़ याद करवा रहे हैं. उसके बारे में ये पोएम है. I hope you all enjoyed the poem and you understood it well. Please like and subscribe. Thank you.